নেতাজি ছাত্র যুব সংস্থার রজত জয়ন্তী উদযাপন আট সেপ্টেম্বর রবিবার শিলচর প্রজ্বলনের মাধ্যমে এক বর্ষব্যাপী রজত জয়ন্তী বর্ষ উদযাপন সম্পন্ন হয় কর্মসূচির আনুষ্ঠানিকভাবে উদ্বোধন করেন মুখ্য অতিথি তথা এনআইটি শিলচরের পরিচালক প্রফেসর দিলীপ কুমার বৈদ্য সম্মানিত অতিথি জেলা উন্নয়ন আয়ুক্ত নার্সিং বে এসিএস পদ্মশ্রী তথা রাষ্ট্রপতি পুরস্কার প্রাপ্ত ডক্টর রবি কান্নান নেহেরু যুব কেন্দ্র সংগঠনের উপপরিচালক মেহবুব আলম লস্কর রাজ্যসভার সাংসদ সুস্মিতা সহ প্রমুখ রজত জয়ন্তী বর্ষ উদযাপন কমিটির চেয়ারম্যান আইনজীবী শেখর পাল চৌধুরী সাধারণ সম্পাদক দিলু দাস ভাইস চেয়ারম্যান রায় বিবেক চ্যাটার্জি সংগঠনের পক্ষ থেকে অতিথিদের উত্তরীয় ও স্মারক দিয়ে সম্মান জানায় এদিনের অনুষ্ঠানে রজত জয়ন্তী উদযাপন ছাড়াও শিক্ষকদের সম্বোধনার জ্ঞাপন করাও হয় নেতাজি ছাত্র যুব সংস্থার পক্ষ থেকে এদিন শিশু শিল্পীদের নিয়ে নৃত্য ও সঙ্গীত পরিবেশন সমবেত সঙ্গীত পরিবেশন তাছাড়া বিশিষ্ট গুণীজনদের উত্তরীয় পড়িয়ে সম্মান জানানোর মধ্যে দিয়ে জাঁকজমকপূর্ণ অনুষ্ঠানের মাধ্যমে নেতাজি ছাত্র যুব সংস্থার রজত জয়ন্তী উদযাপন সুসম্পন্ন হয় एडमिनिस्ट्रेशन का, का के हम लोग क्योंकि बहुत सारा ऐसा चीज़ है जो कि गवर्नमेंट की पहुंच नहीं सकता है या कंस्ट्रैंड रहता है तो वो चीज़ जो समाज के लिए जो आ, चाहिए है, उपकार है उसके लिए उसने उसको रोल आता है तो आखिर कि जैसे हमारा दो स्पीकर ने बोला हेल्थ सेंटर्स के लिए जो एनजीओ करो तो अभी हम लोग का आईसी में बहुत पीछा हुआ है सरकार का जो स्कीम्स है बहुत सारे स्कीम्स है बट मेनी ऑफ द पीपल आर सिटीजन आर नॉट अवेयर तो उसका फल में क्या होता है वो लोग हमारे जो राइट फ्रॉम द ग्रासरूट लेवल जो लीडर्स रहता है उन लोग के पास जाता है उन लोगों के पास फिर से ऊपर जाता है

वेरी डिफिकल्ट था मेरा सोच होगा एजुकेशन शिक्षा और स्वास्थ्य को जोड़ के अगर हम इसी फोकस ऑन क्रिएटिंग अवेयरनेस इन द कम्युनिटी या चेंज इंफेक्शन से सुहासु बीमारी से नॉन कमिकल जीवन शैली के कारण होने वाली बीमारियों में हमारा हेल्थ प्रोफाइल बदल रहा है कैंसर हार्ट अटैक स्ट्रोक डायबिटीज हाइपर टेंशन इनके बारे में जानकारी बहुत कम है जिसके कारण बहुत समय कैंसर देर से आते हैं हार्ट अटैक के कारण मर जाते हैं डायबिटीज हाइपर टेंशन का इलाज तो अगर हम जोग्राफिकली कथार को ले लें या करेंगे है लिए जो भी जोग्राफी लेंगे जोग्राफी को मैप करके हर एक कॉलर में अगर हम अवेयरनेस कर पाए बीमारी के बारे में हेल्थ प्रमोशन के बारे में अर्ली डिटेक्शन के बारे में Because सारे नॉन तो हो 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 हार्ट अटैक कैंसर अन्य बीमारियों को भी प्रिवेंट करेंगे अगर ये अवेयरनेस हम दे पाए एक और दूसरा लोग इलाज करने से डरते हैं बिकॉज वो पैसे के बारे में सोचते हैं अभी तो कम्युनिटी में तो बहुत सारे रिसोर्सेज हैं जो लोगों को सहायता प्रदान करता है इलाज के लिए के लिए तो बीमारी के बारे में भी और बीमारी को इलाज करने के लिए रिसोर्सेस के बारे में भी अगर हम एजुकेट करेंगे प्रमोट करेंगे तो शायद बहुत कुछ बदल जाएगा मेरा मेरा इस संस्था से रिक्वेस्ट है फॉर हेल्थ टू फोकस ऑन अवेयरनेस एंड प्रमोटिंग सिलचौ नाथ रिपोर्ट सुदर्शन न्यूज बांग्ला